आओ ना लड़ने तुम थोड़ा बॉर्डर पे यहाँ पर आमने सामने आओ। हाथ में धूल लगा के ससुरा जबान ना घींच दिए तब आदमी कहेगा बात करता है यार। हमसे बोलता हमसे कभी वो लोग प्रेम की उम्मीद ना रखे यहाँ पे। और उससे हमारे ऊपर वो सब ना काफी ज्यादा कंप्लेन करते रहता है यूट्यूब को। तो वो कहता है कि बहुत समझाता है हमको कि ये सब नहीं करना चाहिए। एक बार और कंप्लेन किया तो ओकरे समझा दिया कि नहीं सुन रहा।